أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله
53 तक तिलावत की गई, तर्जुमा समाप्त कीजिए। और उसकी निशानियों में से एक ये है
کہ چلاتا ہے ہوائیں خوشخبری لانے والی، اور تاکہ چکھائے تم کو کچھ مزہ اپنی مہربانی کا، اور تاکہ چلے جہاز اس کے حکم سے، اور تاکہ تلاش کرو اس کے فضل سے، اور تاکہ تم حق مانو، اور ہم بھیج چکے ہیں تجھ سے پہلے کتنے رسول اپنی اپنی قوم کے پاس، تو پہنچے ان کے پاس نشانیاں لے کر، پھر بدلہ لیا ہم نے ان سے جو گناہگار تھے، اور حق ہے ہم پر مدد ایمان والوں کی۔ اللہ ہے جو چلاتا ہے ہوائیں، پھر وہ اٹھاتی ہیں بادلوں کو، پھر پھیلا دیتا ہے اس کو آسمان میں جس طرح چاہے، اور رکھتا ہے اس کو تہ بتہ، پھر تو دیکھے مین کو نکلتا ہے اس کے بیچ میں سے، پھر جب اس کو پہنچاتا ہے جس کو چاہتا ہے اپنے بندوں میں، تب ہی وہ لگتے ہیں خوشیاں کرنے، اور پہلے سے وہ رہے تھے اس کے اترنے سے پہلے ہی نا امید، تو دیکھ لے اللہ کی مہربانی کی نشانیاں، کیوں کر زندہ کرتا ہے زمین کو اس کے مر گئے پیچھے، بے شک وہی ہے مردوں کو زندہ کرنے والا، اور وہ ہر چیز کر سکتا ہے۔ اور اگر ہم بھیجیں ایک ہوا، پھر دیکھیں وہ کھیتی کو کہ زرد پڑ گئی، تو لگیں اس کے پیچھے ناشکری کرنے، تو تو سنا نہیں سکتا مردوں کو، اور نہیں سنا سکتا بہروں کو پکارنا جبکہ پھیریں پیٹ دے کر، اور نہ تو راہ سجھائے اندھوں کو ان کے پھٹکنے سے، تو تو سنائے اسی کو جو یقین لائے ہماری باتوں پر، تو وہ مسلمان ہوتے ہیں۔ سورہ روم کی ان آیات میں، جیسا کہ گزشتہ آیات سے سلسلہ چل رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کو کھول کھول کر بیان کیا جا رہا ہے، اور بندوں کو دعوت فکر دی جا رہی ہے کہ وہ غور کریں، سوچیں، سمجھیں، اور اس بات کو دل کی گہرائیوں کے ساتھ یقین کر لیں کہ کائنات کا خالق، مالک، نظام چلانے والا، تصرفات کرنے والا، جو چاہے کر سکنے کی طاقت اور قوت رکھنے والا، اور عبادت کے لائق صرف اور صرف اللہ ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ چنانچہ ان آیات میں بھی اللہ تعالیٰ کی، اگرچہ کہ بظاہر ایک ہی نشانی کا ذکر ہے، لیکن اس کو اللہ تعالیٰ نے پورے سسٹم کے ساتھ، پوری اس کی پروسیسنگ کے ساتھ کھول کھول کر بیان کیا ہے کہ انسان کو دیکھنا چاہیے کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ ہوائیں چلاتا ہے، کس طرح سے وہ بادلوں کو اڑائے پھرتی ہے، کس طرح سے بادل فضاؤں کے اندر چھا جاتے ہیں، جہاں اللہ چاہتا ہے بادلوں کو لے جاتا ہے، جس پر چاہتا ہے برساتا ہے، جس پر چاہتا ہے نہیں برساتا، اور پھر ان بادلوں کے برسنے کے نتیجے میں وہ زمین جو خشک ہو گئی تھی، سوکھ گئی تھی، زندگی کی کوئی رمق اور نشانی اس کے اندر موجود نہیں تھی، اس زمین کو اللہ تعالیٰ دوبارہ رویدگی بخشتا ہے، اس کے اندر جان پیدا کر دیتا ہے، اور اس کے اندر سے نباتات اگنے لگتی ہیں جو انسانوں اور جانوروں کے لیے غذا کا انتظام کرتی ہیں۔ جس طرح سے یہ سارا نظام چلا کر اللہ تعالیٰ مردہ زمین کو زندگی بخشتا ہے، ان آیات میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان ذالک لمحیی الموتا، بالکل اسی طرح سے مردے کو اللہ تعالیٰ زندہ کریں گے، جیسے مردہ زمین بارش کی وجہ سے کھیتی کو اگانے کے قابل ہو جاتی ہے اور اس میں زندگی پیدا ہو جاتی ہے، ایسے ہی اللہ تعالیٰ اس بات پر پوری طرح قدرت رکھتے ہیں کہ وہ مردوں کو زمین سے دوبارہ زندہ کر دیں گے۔ وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ وَلَئِنْ أَرْسَلْنَا رِيحًا، اور اگر تم دیکھو کہ اللہ تعالیٰ جو ہوائیں بھیجتا ہے، فَرَأَوْهُ مُصْفَرًّا لَّوَلُّوا مِن بَعْدِهِ يَكْفُرُونَ، اگر کوئی ہوا ایسی آتی ہے جو کھیتی کو زرد کر دیتی ہے، جلا ڈالتی ہے، یعنی کہ بعض جگہ ایسی ہواؤں کا ذکر آیا ہے قرآن مجید میں کہ جس کی وجہ سے کھیتیاں جل جاتی ہیں، جس میں بگولا ہوتا ہے، آگ کی کیفیت ہوتی ہے، گرم ہوائیں ہوتی ہیں، اور اس کے نتیجے میں تیار کھیتیاں جل جاتی ہیں، اور اسی جلنے کو یہاں پر مراد لیا گیا ہے، زرد پڑ جانے۔ زرد کب پڑتی ہے؟ کھیتی، پتے، درخت، زرد پڑنے کا مطلب پیلے ہو جانا، جب وہ سوکھ جاتے ہیں تو پیلے پڑ جاتے ہیں۔ فَرَأَوْهُ مُصْفَرًّا لَّوَلُّوا مِن بَعْدِهِ يَكْفُرُونَ، تو تم دیکھتے ہو کہ وہ کھیتی زرد پڑ گئی، اور جب زرد کھیتی پڑ جاتی ہے تو یہ بڑا بھاری نقصان ہے، ایکڑوں کی اراضی ہے،
लाखों टन अनाज निकलने की उम्मीद है, लेकिन अचानक अगर खेती खराब हो जाए, तबाह बर्बाद हो जाए, सूख जाए, बह जाए, टिड्डी उसको लग जाए, कीड़ लग जाए, या कोई ऐसी सूरत जब पेश आती है तो इंसान को भारी नुकसान उठाना पड़ता है। और जब इंसान को नुकसान नजर आता है तो वो नाशुकरी करने लगता है। उसी को अल्लाह ताला कहते हैं कि मिम्बादी यकफुरून, इसके बाद तुम कुफर करने लगे, यानी कि अल्लाह की नाशुकरी करने लगे। फइन्नक ला तुस्मिउल मौता, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मुर्दे को नहीं सुना, वला तुस्मिउ सुम्मत दुआ, और किसी बहरे को सुना नहीं सकते चाहे आप कितना ही पुकारे। इज़ा वल्लौ मुदबिरीन, और वो बहरा भी है और पीठ पलटा के जा रहा है, बात सुनने के लिए तैयारी नहीं, तो ऐसों को आप कहां से सुना सकते हैं। वमा अंत बिहादिल उम्मी अन दलालतिहिम, और ना तो उन लोगों को राह सुझाई देती है जो अंधे हैं, अपने रास्ते से भटकने लगे हैं। इन तुस्मिउ इल्ला मन युमिनु बिआयातिना फहुम मुस्लिमून, आप तो उन लोगों को सुना सकते हैं जो सुनते हैं, ईमान लाते हैं और वो मुसलमान हो जाते हैं। हमारी आयतों के बारे में सुनते हैं, गौर फिक्र करते हैं और वो ईमान ले आते हैं, तो वही हमारी बातें सुनते हैं, आप उन्हीं को सुना सकते हैं। इसकी काफी तफसीलात हैं जो आगे तफसील में आ रही है, खुलासे तफसील समाप्त कीजिए। और अल्लाह ताला की कुदरत वहदत और नियमत की निशानियों में से एक ये भी है कि वो बारिश से पहले हवाओं को भेजता है कि वो बारिश की खुशखबरी देती हैं। बस उनका भेजना एक तो जी खुश करने के लिए होता है, और नींद इस वास्ते ताकि उसके बाद बारिश हो और तुमको अपनी उस रहमत यानी बारिश का मजा चखा, यानी बारिश के फवायद इनायत फरमा दे। और नीज इस वास्ते हवा भेजता है ताकि उसके जरिए से बादबानी कश्तियां उसके हुक्म से चलें, और ताकि उस हवा के जरिए से बवाद से कश्ती दरिया के सफर से तुम उसकी रोजी तलाश करो। यानी कश्तियों का चलना और रोजी का तलाश करना दोनों इरसाले रियाह से हासिल होते हैं। रियाह कहते हैं हवा को, इरसाले रियाह का मतलब हवा का चलना। हवा जब चलती है तो उससे अगरचे के बेशुमार फायदे हैं, हवा के चलने से बहुत से फायदे, लेकिन दो खास फायदों का जिक्र अल्लाह ताला ने यहां पर किया है। उसमें से एक तो यह है कि जब अबर आने लगता है, हवा में ठंडक आ जाती है, हवा बहने लगती है, इंसान को बड़ी भली मालूम होती है। मौसम जब तब्दील होने लगता है, इंसानों के जानवर हो हर जानदार के लिए मौसम खुशगवार हो जाता है, और इंसान चाहता है कि मौसम का पूरा फायदा उठाए। अभी देखिए आप, गर्मा का मौसम खत्म हुआ, बारिश के मौसम का आगाज हुआ, जब हवा चलने लगी, हवा में ठंडक आ गई, तो लोग जो है घरों के बाहर निकलने लग जाते हैं और अपनी छतों के ऊपर आ जाते हैं, और औरतें हो के मर्द सब ये चाहते हैं कि इस ठंडी हवा से हम फायदा हासिल करें, जिस्म को, दिलो दिमाग को ताजगी इस हवा से आने लगती है। और ये तो रास और नफ फायदा है कि जिस्म और दिमाग को ताजगी होने लगती है, और दूसरा फायदा यह है कि उसके बाद इंसान को उम्मीद है कि अब ये जो ठंडी हवाएं आ रही हैं, मानसून आ रहा है, हवा के अंदर उनकी आ गई है, बादल गिर के आ रहे हैं, तो बारिश होगी। जब बारिश होगी तो हमारे खाने पीने का इस तरह से इंतजाम होगा कि गल्ला उगेगा, फल उगेंगे, तरकारियां निकलेंगी, हम खाएंगे, हमारे जानवर खाएंगे, फिर जानवर से बेशुमार फायदे हम उठाते हैं, बारबरदारी के फायदे उठाते हैं, उसका गोश्त खाते हैं, उसकी खाल से फायदे उठाते हैं, अनगिनत फायदे, बेशुमार नेमतें हैं इन हवाओं के पीछे, इन बादलों के पीछे, इस बारिश के पीछे, उसका तज़किरा अल्लाह ताला ने किया है। ये तो एक किस्म का फायदा जिसका जिक्र किया गया। दूसरा फायदा यह है कि ताकि उसके जरिए से दरियाओं में कश्तियां चलने लगी। आज तो टेक्नोलॉजी बहुत उरूज पर है, बगैर हवा के रुख के भी जहाज चलते हैं, बड़े बड़े जहाज हैं, बड़ी बड़ी मशीनरीज लगी हुई हैं, हवाई जहाज चलते हैं, पानी के जहाज चलते हैं, अब तो तरक्की का दौर है। लेकिन इसके बावजूद आज भी बेशुमार ऐसे लोग हैं जो छोटी छोटी दरियाओं में अपनी कश्तियां चलाते हैं, और वो कश्तियां बगैर मोटर की होती हैं, जिसके अंदर पर्दे लगे होते हैं, और चप्पू मारकर चलाते हैं। उन कश्तियों के जरिए से गांव के लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, सामान, तरकारी, फल, गिजा, आदमी, सब एक जगह से दूसरी जगह आते जाते रहते हैं। इसमें इंसानों के बेशुमार फायदे। और अगर आलमी सतह के ऊपर नजर की जाए तो समंदरों में कश्तियां चलती हैं, और हवा के रुख का आज भी टेक्नोलॉजी के ऊपर भी हवा के रुख का असर होता है। इतनी जबरदस्त टेक्नोलॉजी और मौसमियात और बड़े बड़े मीटर्स और मोटर्स सब कुछ होने के बावजूद
انسان موسم کے سامنے کئی مرتبہ بے بس ہوتا ہوا نظر آتا کہ جہاز کو لنگر انداز کر دینا پڑا کہ طوفان آ گیا اور ڈر تھا کہ جہاز ڈوب جائے. آپ جانتے ہیں ٹائٹینک اس صدی کا ایک بہت زبردست واقعہ ہے, ٹائٹینک جس کے اوپر فلمیں بھی بنی اور کئی اس کے اوپر کہانیاں لکھی گئیں, ناول لکھے گئے, کتابوں کے اندر چھپی, چھوٹے بڑے سب ٹائٹینک کا نام تو جانتے ہیں, اس کی تفصیلات شاید نہ جانتے ہوں. اس صدی میں برطانیہ نے ایک بہت بڑا جہاز بنا اور اس کے بارے میں دعویٰ کیا کہ 100 سال تک کے یہ جہاز ڈوبنے نہیں پائے گا, اتنی بڑی اس کی سروس ہوگی, ہزاروں لوگوں کے لانے لے جانے کے اس کے اندر استطاعت, کئی قسم کی سہولتیں اس کے اندر رکھ دی گئیں, انسان کے عیاشی کے بے شمار سامان اس کے اندر رکھے گئے. لیکن اللہ کی کرنی یہ ہوئی کہ غالباً پہلی ہی جرنی میں یا چند جرنیوں کے بعد وہ جہاز ایک طوفان کا شکار ہو, ایک ایسے طوفان میں وہ جہاز ڈوب گیا کہ اس جہاز کے ڈوبنے کو صدی کا المناک واقعہ قرار دیا. صدی کا المناک واقعہ یعنی ان چلنے والے ان 100 سالوں کے اندر جو ایک بھیانک حادثے سے انسانیت کو شکار ہونا پڑا وہ ٹائٹینک بھی اس کے اندر شامل ہے. تو فضاؤں کا, ہواؤں کا چلنا انسان کے لیے بہت زیادہ متاثر کن ہوتا ہے, اس کا اثر انسان کے لیے نقصان دہ بھی ہو سکتا ہے, فائدہ مند بھی ہو سکتا ہے. لیکن یہاں جن ہواؤں کا ذکر کیا گیا ہے وہ ہے فائدہ مند ہوائیں, فائدہ بخش ہوائیں, روح پرور ہوائیں, جس سے انسان کی روح کو تازگی ہوتی ہے, دل و دماغ کو تازگی اور جسم کو تازگی نصیب ہوتی ہے, اور اس کے پیچھے ٹھنڈی ہواؤں کے پیچھے بادلوں کے آنے کی وجہ سے بارش کی پیشتیاں تھی, اس کی امید, اللہ کی رحمتوں کی امید, اس کی نعمتوں کی امید, اور پھر دریاؤں کے اندر کشتیوں کے چلنے کا یہ ذریعہ بنتی. تم اس کی روزی تلاش کرو, یعنی کشتیوں کا چلنا اور روزی تلاش کرنا دونوں ارسال ریاح سے حاصل ہوتے ہیں, اول بلاواسطہ اور ثانی بواسطہ کشتی کے, اور تاکہ تم شکر کرو اور ان دلائل بالغہ اور نعم بالغہ پر بھی مشرکین حق تعالیٰ کی جو ناشکریہ کرتے ہیں, یعنی شرک اور مخالفت رسول اور ایذائے مومنین وغیرہ, تو آپ اس پر غمگین نہ ہو, کیونکہ ہم عنقریب ان سے انتقام لینے والے اور اس میں ان کو مغلوب اور اہل حق کو غالب کرنے والے ہیں, جیسا کہ پہلے بھی ہوا ہے. چنانچہ ہم نے آپ سے پہلے بہت سے پیغمبر ان قوموں کی طرف بھیجے اور وہ ان کے پاس دلائل ثبوت حق کے لے کر آئے, جس پر بعض ایمان لائے اور بعض ایمان نہ لائے, تو ہم نے ان لوگوں سے انتقام لیا جو مرتکب جرائم کے ہوئے تھے, اور وہ جرائم تکذیب حق اور مخالفت اہل حق ہیں, اور اس انتقام میں ہم نے ان کو مغلوب اور اہل ایمان کو غالب کیا, اور اہل ایمان کو غالب کرنا حسب وعدہ اور عادت ہمارے ذمے تھا. اللہ تعالیٰ نے یہ ذمہ داری لے رکھی ہے کہ اہل ایمان اگر ان کا ایمان کامل ہے, اللہ تعالیٰ کو جو مطلوبہ ایمان ہے, ویسا ایمان جب مومن کے پاس آ جاتا ہے تو یہ بات اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے لے رکھی ہے کہ وہ اہل ایمان کو غالب کیا جاتا ہے. اہل ایمان کبھی مغلوب نہیں ہوتا, لیکن شرط یہ ہے کہ ایمان کا وہ معیار, وہ بلندی والا ایمان ہو جس کے اوپر اللہ کی مدد و نصرت حاصل ہوتی ہے. تو کسی زمانے میں بھی جب نبی اور رسول آئے, انہوں نے اللہ تعالیٰ کی واضح نشانیاں اور معجزات لوگوں کے سامنے پیش کیے. کچھ لوگ تھے جو ایمان لائے, لیکن بہت سارے ایمان نہیں لائے, تو جو ایمان لائے ان کو اللہ تعالیٰ نے مدد کی, ان کو غلط کیا, جو ایمان نہیں لائے ان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے عذاب کا مزہ چکھایا. اللہ ایسا قادر اور حکیم اور منعم ہے کہ وہ ہوائیں بھیجتا ہے, پھر وہ ہوائیں بادلوں کو, جو کہ کبھی ان ہواؤں سے پہلے بخارات اٹھ کر بادل بن چکے ہیں, اور کبھی وہ بخارات انہی ہواؤں سے بلند ہو کر بادل بن جاتے ہیں, پھر وہ ہوائیں بادلوں کو ان کی جگہ سے یعنی فضائے آسمانی سے یا زمین سے اٹھاتی ہیں, پھر اللہ تعالیٰ اس بادل کو کبھی تو جس طرح چاہتا ہے آسمان میں یعنی فضائے آسمانی میں پھیلا دیتا ہے, اور کبھی اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے. بسط کا مطلب یہ ہے کہ مجتمع کر کے دور دور تک پھیلا دیتا ہے, اور کیف یشاء کا مطلب یہ ہے کہ کبھی تھوڑی دور تک, کبھی بہت دور تک, اور کی فن کا مطلب یہ ہے کہ مجتمع نہیں ہوتا, متفرق رہتا ہے. پھر دونوں حالت میں تم مینہ کو دیکھتے ہو, مینہ کا مطلب بارش, مینہ کہتے ہیں بارش کو. یہ بہت پرانے الفاظ ہو گئے ہیں, اور آج کل یہ زبان میں ایسے بہت سے الفاظ ہیں جو استعمال میں نہیں رہے, اور قریب 40 سال پہلے یہ تفسیر لکھی گئی. 40 سال میں اردو میں کافی گراوٹ آئی ہے, اس لیے بات بتائیں, ہو سکتا ہے کسی کو الفاظ سمجھنے میں مشکل ہوتی ہو. مین بارش کو کہتے ہیں,
उस बादल के अंदर से निकलता है, यानी बादल से बारिश होती है, और मुजतमा बादल से बरसना तो बकसरत है। मुजतमा कहते हैं जमा हुआ, बहुत सारे बादल आकर जब एक जगह कलेक्ट हो जाते हैं, मुजतमा का मतलब है कलेक्ट, एक जगह कलेक्ट हो गए, जमा हो गए, तो बकसरत ऐसे बादल में से तो बारिश होती है। बकसरत मतलब आमतौर पर ज्यादातर ऐसा होता है, और बाद मौसमों में अक्सर बारिश मुतफर्रिक बदलियों से भी होती है। बदली छाना भी बादल के छा जाने ही को कहते हैं, और बाद मरतबे बादल घिर के आते हैं, एक साथ जमा होके आते हैं, बाद मरतबे बादल के छोटे छोटे टुकड़े आते हैं, इधर कहीं बारिश हुई उधर कहीं बारिश नहीं। और ये तो आज हमारे मुशाहदे में आम तौर पर आते हैं। पहले जमाने में सुस्त रफ्तार सवारियां थी, हम जहां रहते थे या जहां चल रहे होते थे बारिश होती तो समझते थे कि यही बारिश हो रही है, अब सब तरफ हो रही है। लेकिन अब तो हम देख रहे हैं कि रास्ता चलते हुए वहां चादर घाट पे थे बारिश हो रही थी, और गाड़ी पे यहाँ आए चिंतल उड़े तक तो बारिश यहाँ नाम को भी नहीं। ऐसा होता है, ये मुतफर्रिक बादलों के टुकड़े हैं जो कहीं बरसते हैं कहीं नहीं बरसते, हर तरह की बादल बारिश होती। फिर बादल से निकलने के बाद जब वो मेघ अपने बंदों में से जिसको चाहे पहुंचा देता है तो बस वो खुशियां करने लगते हैं, यानी ये बारिश किसी को पहुंचती है तो लोग खुश हो जाते हैं, और वो लोग कबल इसके कि उनके खुश होने से पहले उन पर बरसे बिल्कुल ही ना उम्मीद हो रहे थे। बारिश का मौसम आने से पहले लोग कितने मायूस रहते हैं, परेशान रहते। अभी जो मौसम हमारा गुजरा है, एक हफ्ता पहले की बात देखिए, लोग गर्मी से बेहाल परेशान, कई जईफ लोग बीमारियों के शिकार के लोग हैं, उनकी तो हालत काबिल रहम नजर आती, रोज डॉक्टर के पास जा रहे हैं, इंजेक्शन ले रहे हैं, कभी सांस लेने में तकलीफ, कभी चलने फिरने में तकलीफ, कभी उठने बैठने में तकलीफ, कभी कभी दूरी बढ़ रही है, और कभी मेहनत कर सबका परेशान है, कभी आराम तलब सबका भी परेशान है। तो ये हालात से जब हम गुजर रहे थे तो अक्सर लोगों की जुबान से निकल रहा था कि भाई आखिरी गर्मी कब खत्म, बारिश कब होगी, मौसम कब बदलेगा। ये क्या है, नाउम्मीदी की एक मिसाल है कि आदमी उम्मीद है उसको बारिश होगी, लेकिन भाई आखिर कब तक है। हालांकि मालूम है जिंदगी 30-40-50 साल इंसान गुजार चुका है, हर साल ऐसा मौसम आता है, हर साल ऐसी शिद्दत की गर्मी पड़ती है, हर साल कभी बारिश जल्दी आती है, कभी देर भी होती है, कभी तो साल साल गुजर भी जाता है। ऐसे हालात से दो चार होता रहता है इंसान, लेकिन उसकी जुबान पर ऐसे अल्फाज आते हैं जिससे महसूस होता है कि ये अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद होने लगा है। ऐसे ही हालात को अल्लाह ताला बयान करेंगे, तुम नाउम्मीद हो रहे थे कि ऐसे में अल्लाह की रहमत आ गई, और बारिश के आसार को देखो कि अल्लाह ताला उसके जरिए से जमीन को उसके मुर्दा यानी खुश्क होने के बाद किस तरह जिंदा यानी तरोताजा करता है। और ये बात नेमत और दलील वहदत होने के अलावा इसकी भी दलील है कि अल्लाह को मरने के बाद दोबारा जिंदा करने पर पूरी कुदरत हासिल है। इससे मालूम होता है कि जिस खुदा ने मुर्दा जमीन को जिंदा किया, शक नहीं कि वही खुदा मुर्दों को जिंदा करने वाला है। बस अकलन मुमकिन होने में बराबर, और कुदरत जाती दोनों के साथ बराबर, और मुशाहदे में दोनों कामों का इकसा होना, ये सब चीजें इस इस्तेबात को दफा करने वाली है। इस्तेबात कहते हैं जिसको इंसान नामुमकिन समझता है उसको इस्तेबात कहते हैं। क्या ऐसा मालूम होता था कि इंसान इस बात को मुमकिन नहीं समझता था, ऐसा पॉसिबल है भाई आदमी मर गया, मृत्यु हो गया, हड्डियां उसकी खत्म हो गई, रेजा रेजा हो गया, किसी को हवाओं में उड़ा दिया गया, उसकी खाक और राख हवाओं में उड़ा दी गई, किसी को पानी में बहा दिया गया, दरिया के जानवरों ने उसको खा लिया, किसी को दफन कर दिया गया, बरसा बरस गुजर गए, एक मुर्दे की खबर में कयामत तक हजारों मुर्दे दफन होते रहे। भला ये कैसे हो सकता है कि इतना फना और खत्म हो जाने के बाद दोबारा कैसे जिंदा होगा। अल्लाह ताला कहते हैं कि हर चीज को अल्लाह ताला दोबारा जिंदा करे, हर चीज जो इंसान के जिस्म में है, उसका नाक नक्शा, उसकी जिस्म की एक एक कूर को तक, नाखून की जो पूरे हैं, पूरे कियामत में अल्लाह ताला कहते हैं कि इन पूरों को तक के अल्लाह ताला जैसे के वैसे दोबारा बना दे, उसको कुदरत हासिल। इसमें कोई इम्पॉसिबिलिटी नहीं समझना चाहिए, ये तो हाईली पॉसिबल होने ही वाला, किसी हाल होने वाला। ये मजमून अहियाए मौता का बमुनासिब हयात अर्ज के जुमले मोतरिजा था, और आगे फिर बारिश और रिया के मुतालिक मजमून है जिसमें अहले गफलत की नाशुक्री का बयान है। यानी अहले गफलत ऐसे नाहक शिनास और नासिपास हैं कि इतनी बड़ी बड़ी नेमतों के बाद अगर हम उन पर और किस्म की हवा चला दें, फिर उस हवा से लोग खेती को खुश्क और जर्द देखें कि उसकी सब्जी और शादा भी जाती रहे, तो ये उसके बाद नाशुक्री करने लगे और पिछली नेमतें ताकिनी ध्यान में रखें। यानी अल्लाह ताला ज्यादातर तो इंसान को नफा ही पहुंचाता,
जिंदगी दी उसको देखने सुनने सोचने समझने चलने फिरने खाने पीने दुनिया के मजे लेने की सारी सलाहियत है। कभी कभार अल्लाह ताला छोटा मोटा नुकसान भी पहुंचा देता है तो आदमी नाशुक्री करने लगता है। ऐसे मौके पर उसको तवज्जो दिलाई गई है कि अल्लाह की नेमतों पर भी नजर करो और कभी कभार होने वाले नुकसान पर भी नजर करो, तो पता चलेगा कि जो नेमतें उसकी हैं वो नुकसान के मुकाबले में कहीं ज्यादा है, जो नुकसान पहुंच रहा है वो बहुत कम है। इसलिए ऐसे मौके पर अगर इंसान नाशुक्री करता है तो वो अल्लाह ताला को नापसंद है। ऐसे मौके पर इंसान को सब्र की तलकीन की गई है कि वो सब्र करे और कोई नुकसान उसको पहुंचता है तो उसकी जुबान से अल्फाज निकलने चाहिए कि इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, कि हम अल्लाह ही के हैं उसी की तरफ पलट कर जाने वाले। आप मुर्दों को तो नहीं सुना सकते और पहरों को भी आवाज नहीं सुना सकते, खुसूसन जबकि पीठ फेर कर चल दें कि इशारे को भी ना देखें, और इसी तरह आप ऐसे अंधों को जो कि बसीर का इत्तेबा ना करें उनकी बेराही से राह पर नहीं ला सकते। यानी तो माउकुल हवास और हयात के मुशाबे हैं, यानी कि ना उनकी हवास एहसासात उनके जिंदा है ना उनमें सेंस है, हवास कहते हैं सेंस को, ना उनके अंदर जिंदगी बाकी है, मुर्दे की तरह हो चुके हैं। इतनी बड़ी बड़ी निशानियां अल्लाह ताला की देखने के बावजूद वो अल्लाह की कुदरत के ऊपर गौर करने को तैयार नहीं, उसको मानने को तैयार नहीं। आप तो बस उनको सुना सकते हैं जो हमारी आयतों का यकीन रखते हैं और फिर वो मानते भी हैं, और जब ये लोग मुर्दों बहरों अंधों के मुशाते हैं फिर उनसे ईमान की तवक्को कैसे की जा सकती है, आप उनके लिए गम न कीजिए। अऊज़ु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन आयात में तसल्ली भी दी गई है क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी पैगंबर पैगंबरे आखिरुल ज़मान इमामुल अंबिया, आपका मर्तबा और मकाम क्या था और क्या है उसका आपको तो एहसास था ही, हम लोग तो उसका अंदाजा नहीं लगा बादल खुदा बुजुर्ग को इसका मकसद, लेकिन हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एहसास था कि मैं अल्लाह का पैगंबर हूँ, उसके दलायल लोगों के सामने पेश कर रहा हूँ, मेरी जिंदगी मेरी हयात मेरी मेरे अखलाक मेरे किरदार सब कुछ लोगों के सामने है, मैं कभी झूठ नहीं कहा, इसके बावजूद लोग मेरी बात मानते नहीं, कुरान सुनकर झुठलाते हैं, मुजज़ात सुनकर झुठलाते हैं, हक बात सारी की सारी उनको समझ में आ चुकी है फिर भी मानने के लिए तैयार नहीं होते। तो यकीनन ऐसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल दुखता था, तकलीफ होती थी आपको। हम अगरचे के कोई बहुत बड़ा मर्तबा मुकाम नहीं रखते, कोई बहुत इज्जत के लायक नहीं है, लेकिन फिर भी हमको यह एहसास होता है कि हम भी तो कोई इज्जत रखते हैं, सेल्फ रिस्पेक्ट रखते हैं, हमारी भी तो बात माननी चाहिए। जब हमको ये महसूस होता है कि हम सही बोलने के बावजूद कोई बात हमारी नहीं मान रहा है तो हमको कितनी तकलीफ होती है, कितना दुख का एहसास होता है, हम फौरी बेजार होते हैं, नहीं भाई नहीं सुनता मेरी बात, हमारी नहीं सुनते भैया कहा बोलना चाहो, इसलिए बोलना ही छोड़िए बोलना ही छोड़िए। घरेलू मामलात में, दोस्तों के मामलात में, मजहबी मामलात में, समाजी मामलात में, किसी बारे में जब हमको ये एहसास रहता है कि हम जो बोले वो सही है, बोल दिए सामने वाला नहीं सुना, अब हम मायूस हो जाते हैं, और जब कभी उसका तस्कर आता है तो दिल को तकलीफ होने लगती है, तीस मजदूर होती है, मैं बोला था नहीं सुने, मेरी बात हमारे को अहमियत ही नहीं देते, सुनते नहीं हमारी बात, क्या करेंगे, ये होता नहीं होता। जब मामूली चीजों में हमको एहसास होता है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐसे जज्बात और एहसास का क्या अंदाजा कर सकते हैं, और आपके दिल के ऊपर क्या गुजरती थी होगी जबकि अल्लाह की निशानी आप लोगों को खोल खोल कर बयान करते थे, दावत फिक्र देते थे उन लोगों को, अपनी जिंदगी के अखलाक को किरदार का हवाला दे देकर लोगों को समझाते थे, लोगों को इस बात का एहसास दिलाया करते थे कि अरे लोगों मान लो अल्लाह ताला की बात को, कह दो कि अल्लाह एक है कामयाब हो जाओगे, लेकिन लोग मानने के लिए तैयार नहीं होते थे, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल दुखता। और ऐसे ही हालात में कुरान मजीद ने जगह जगह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिल जुई फरमाई है कि ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने तो बातें बयान कर दी, वमा अलैका इल्ला अल-बलाग, आपके ऊपर इसके सिवा कोई जिम्मेदारी नहीं है कि अल्लाह की बात को पहुंचे, आप पहुंचा दीजिए। अब लोग न मानते हो तो आपका दिल छोटा नहीं होना चाहिए, आपका दिल नहीं दुखना चाहिए, आप सब्र कीजिए। आप ऐसे लोगों से कैसे ईमान की तवक्को रख सकते हैं जो मुर्दों की तरह हो चुके हैं, अंधों की तरह हो चुके हैं, बहरों की तरह हो चुके हैं, पीठ फेर कर चले जाते हैं, तो आप उनसे मायूस मत हो।
तो कुरान मजीद में जगह जगह ये अंदाज अल्लाह ताला की तरफ से आया है जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिलजोई की गई है। आपके दिलों को, आपके दिल को जो टीस लगती थी, जो जख्म पहुंचाए जाते थे, उसके ऊपर अल्लाह ताला ने मरहम रखा है, बार बार रखा है। फंतकमना मिनल लदीना अजरमू वकान हक्कन अलैना नस्रुल मुमिनीन। एक अहम मसला यहाँ पर वादे तौर पर बयान किया गया कि हमने मुजरिमों काफिरों से इंतकाम ले लिया और हमारे जिम्मे था कि हम मोमिनीन की मदद करते। इस आयत से मालूम हुआ कि मोमिनीन की मदद करना अल्लाह ताला ने अपने फजल से अपने जिम्मे ले लिया है। इसका तकाजा बज़ाहिर यह था कि मुसलमानों को कुफार के मुकाबले में कभी शिकस्त न हो, हालांकि बहुत से वाकयात इसके खिलाफ भी हुए हैं और होते रहते हैं। इसका जवाब खुद इसी आयत में मौजूद है कि मोमिनीन से मुराद वो मुजाहिदीन फी सबीलिल्लाह हैं जो खालिस अल्लाह के लिए कुफार से जंग करते हैं। ऐसे लोगों का ही इंतकाम अल्लाह ताला मुजरिमीन से लेते हैं और उनको गालिब करते हैं। जहां कहीं इसके खिलाफ कोई सूरत पेश आती है, वहां अमूमन मुजाहिदीन की कोई लफ्जिश उनकी शिकस्त का सबब बनती है। जैसे ग़ज़वे उहद के मुताल्लिक खुद कुरान करीम में है, इन्नमस्तज़ल्लहुमुश्शैतानु बिबअ'दि मा कसबू, यानी शैतान ने उन लोगों को लफ्जिश दे दी उनके बाद आमाल की गलती के सबब। और ऐसे हालात में भी अंजाम कार अल्लाह ताला फिर उन्हीं को गलबा और फतह अता फरमा देते हैं जबकि उनको अपनी गलती पर तनब्बो हो जाए, जैसा ग़ज़वे उहद में हुआ। और वो जो लोग महज अपना नाम मोमिन मुसलमान रख ले, अहकाम खुदाबंदी से गफलत और सरकशी के आदि हो, गलबा कुफार के वक्त भी अपने गुनाहों से तायब ना हो, वो इस वादे में शामिल नहीं। मोमिन असल में पक्का मोमिन हो, आमाल उसके अच्छे हो, अकीदा उसका सही हो, आमाल में इखलास हो, आमाल में इस्तिकामत और पाबंदी, तो फिर अल्लाह की मदद और नुसरत जरूर आती है। अगरचे के चंद दिनों के लिए आजमाइश भी आ सकती है और अल्लाह ताला आजमाइश के लिए उसके जान में, माल में, उसके फलों में नुकसान भी दे सकते हैं, लेकिन ये सब आजमाइश है, इब्तिला है, इम्तिहान है, एग्जामिनेशन है। अल्लाह ताला जांच परख कर देखना चाहते हैं, ठोक बजा कर देखना चाहते हैं कि ये कितना सिक्का असली है या खोटा है। उसके लिए तो आजमाइशें आएंगी, लेकिन हकीकत में कामयाबी मोमिन की होती है। इसी को बताया गया ग़ज़वे उहद की एक मिसाल दी गई और इसके साथ साथ ग़ज़वे उहद हो या बदर हो या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहब किराम और अकाबिरीन उम्मत के जो वाक़ियात है उनमें तो वो लोग अकीदे में, आमाल में बहुत आला दर्जे पर पाए। हमारी सूरत हाल ये है कि हमारे अंदर अकीदे खराब, आमाल खराब, बल्कि आमाल है ही नहीं, सिर्फ आमाल का होना ही बहुत मुमकिन नजर नहीं आता हमारे समाज। कई लोग हैं जो आमाल ही को छोड़े हुए हैं और ईमान खतरों में पड़े हुए हैं। तो ऐसी खतरनाक सूरत हाल में हम कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि अल्लाह की मदद आए? हमको तो पहले चाहिए कि अपने ईमान को दुरुस्त करें, आमाल करें पहले, अमल करें, फिर अमल करने के बाद उसके अंदर अच्छाई आए, आला दर्जे के अमल पैदा हो, इखलास पैदा हो, खुशू पैदा हो, लिल्लाहियत पैदा हो, उसके बाद कहीं जाकर हम अल्लाह की रहमत की और उसकी मदद और नुसरत की उम्मीद कर सकते हैं। हम तो जिस दौर से गुजर रहे हैं वो दौर हर एतबार से बहुत ही पसमानदा दौर है मुसलमानों के लिए, हर एतबार से, दीनी एतबार से, अखलाकी एतबार से, माशी एतबार से, तालीमी एतबार से, और सारी दुनिया के अंदर जो वजन होना चाहिए हर उस एतबार से हम लोग बहुत पसमानदा, बहुत जलीलो खार होकर इस वक्त जिंदगी गुजार रहे हैं। अल्लाह ताला हमारे हाल पर रहम फरमाए। सूरत हाल कितनी अजीब व गरीब है कि हर रोज जब कोई हालात मुसलमानों के, आलम इस्लाम के पढ़ने को मिलते हैं, हर आने वाला दिन हमको बद से बदतर हालात देखने और पढ़ने को दिखाता है। आप देखिए कि बैतुल मुकद्दस गया, इसराइल ने नाजायज कब्जा कर लिया, लोग लड़ने की कोशिश करते रहे लेकिन उनको दबा दिया गया, सब कुछ होता रहा। अब लड़ाई भी नहीं है, झगड़ा भी नहीं, मजलूमीन के लिए ले जाने वाली मदद है, रसद है। एक मुल्क अपने मजलूम भाइयों के लिए कुछ मदद के लिए सामान भेज रहा है, वो सामान भी क्या है, गिजा और दवाओं पर मुश्तमिल है। गिजा और दवाएं खाकर वो लोग जो है रेफ्यूजी कैंप के अंदर तो कम अज कम जिंदा रहे, उनके घर नहीं है, उनके माल नहीं है, उनकी जायदादें नहीं है, उनका मुल्क नहीं है, फलस्तीन का जो मामला है कुछ नहीं है उनके पास, बस मैदानों में कैंप लगे हुए हैं, वहां ना कमाने की कोई जरिया है, ना खाने का कोई जरिया है, जिस हालत में भी है बेचारों को कुछ
ले जाकर दे दो तो कुछ खा पी के जिंदा तो रह सके। इंसानी बुनियादों पर एक जहाज है जो सामान ले जा रहा है। क्या है सामान? दवाएं हैं, गिजा है, पहनने ओढ़ने के कुछ कपड़े वगैरह। उसको भी इसराइल बर्दाश्त नहीं कर सकता। उन जहाजों के ऊपर भी हमले कर रहा है और उनको भी तबाह हो बर्बाद कर रहा है। भेजने वाले मुमालिक को चैलेंज कर रहा है कि आइंदा कोई इमदादी जहाज भी नहीं जाना। और सारी दुनिया तमाशा देख रही है। इंसानियत की दुहाई देने वाले, औरतों के हुकूक की दुहाई देने वाले, बच्चों के हुकूक की दुहाई देने वाले, जानवरों के हुकूक की दुहाई देने वाले भी खामोश तमाशाई बने बैठे। मजम्मती करारदाद जब पेश होती है अक़वामे मुत्तहिदा में तो चंद ममालिक मजम्मत करते हैं, अक्सर अनजान हो जाते हैं। अमरीका जैसा मुल्क जो हर किस्म के हुकूक का हवाला देता है, आजादी की बातें करता है, वो तो खामोश रहते हुए ये कहता है कि भाई इसको बाद में गौर किया जाएगा कि इस पर क्या तबसरा करना, तब सिरे से गुरेज कर देता है। तो ये क्या है? ये हमारी जिल्लत और रुसवाई की बदतरीन मिसाल है जिससे इस वक्त हम आलम इस्लाम में गुजर रहे हैं। और दूसरी तरफ सूरत हाल ये है कि ईरान के ऊपर पाबंदियां, शदीद तरीन पाबंदियां। कोई मुस्लिम मुल्क हथियार नहीं बना सकता, अपनी मर्जी से तिजारत नहीं कर सकता, अपनी मर्जी से लोगों को ला नहीं सकता, ले जा नहीं सकता, फैक्ट्रीज नहीं खोल सकता, बिजनेस नहीं कर सकता, अपने मुल्क के तेल के चश्मों को अपनी मर्जी से इस्तेमाल नहीं कर सकता। गुलामी की इंतहा आखिरी हद तक पहुंचती चली जाती है। ये जिल्लत रुसवाई है। और फिर आज तो अखबार में एक अजीब बात भी आई है कि सऊदी अरब ने हवाई हदूद को इस्तेमाल करने की इजाजत इसराइल को दे दी है, जिसके जरिए से वो ईरान पर हमला कर सकता है। तरदीद भी आई है, मुतजाद किस्म की तैलात है, लेकिन हकीकत तो यह है कि हम जिल्लत रुसवाई के बहुत बदतरीन दौर से इस वक्त गुजर के चले जा रहे हैं। ये सब क्या है? ये हमारे अपने अमाल का नतीजा है। हमारे अकायद सही नहीं, अमाल सही नहीं, सोच और फिक्र गुलामों की तरह हो गई। बहरहाल बातें बहुत सारी हैं, जहन में बहुत सारी बातें आ रही हैं, सारी बातों को तो सामने बयान नहीं किया जा सकता। अर्ज करना सिर्फ इतना ही है कि अल्लाह ताला ने तो मोमिनीन के मदद और नुसरत का जिम्मा लिया है, लेकिन मोमिनीन अपने आमाल और ईमान की कमजोरी की बुनियाद पर अल्लाह की मदद से नहीं। पर इन नकला तो सुनियोल मौता, ये एक नया मसला है, दूसरा मसला है। इस आयत का मफहूम यह है कि आप मुर्दों को नहीं सुना सकते। रहा यह मामला के मुर्दों में सुनने की सलाहियत है या नहीं, और आम मुर्दे जिंदों का कलाम सुनते हैं या नहीं, इस मसले की मुख्तसर तहकीक मारिफुल कुरान सूरह नहल की तफसीर में गुजर चुकी है। मुकम्मल तहकीक मुफ्ती शफी साहब के रिसाले बज़ुबान अरबी में है, जिसका नाम तकमीलुल हुबूर की समाई अहलिल कुबूर में है, जो अहकामुल कुरान में बज़ुबान अरबी के हिज्ज खामिस का जुज होकर शाये हो चुका है। ये एक मुस्तकिल मसला है, इसके ऊपर बहुत सारी बहस होती है कि मुर्दे सुन सकते या नहीं सुन सकते। इस आयत का असल मफहूम तो यह है कि जो कुफार मुशरिकीन अल्लाह की खुली निशानियों को देखने के बावजूद मानने से इनकार कर रहे हैं, उनकी मिसाल मुर्दों की है, और ऐसे मुर्दों को आप नहीं सुना सकते। ये एक मफहूम। लेकिन एक मुस्तकिल मसला है कि मुर्दे सुन सकते या नहीं सुन सकते। आयात और अहादीस से बहुत सारे ये भी साबित है कि मुर्दे सुनते भी है, देखते भी है, उनको एहसास होते हैं, जज्बात होते हैं, वो अपने बाद में आने वालों के लिए मुतफक्किर भी रहते हैं, ऐसी बातें भी हादिस में। दूसरी तरफ ये भी है कि एक आदमी मर चुका है तो वो क्या सुन सकता है, क्या वो देख सकता है, क्या वो अपना हाथ भी हिला सकता है, उसके ऊपर बैठने वाली मक्खी को भी नहीं हिला सकता, ऐसी भी बातें हैं। तो ये दोनों किस्म की बातें अपनी अपनी जगह सही है, लेकिन उसके मायने और मफहूम को समझने के लिए बहुत कुछ तहकीक की जरूरत है। मुख्तसर बात जो हम समझ सकते हैं वो ये है के आलम बरज़ख एक मुस्तकिल दुनिया है, एक आलम बरज़ख है जो इंसान मरने के बाद आलम बरज़ख में पहुंच जाता है, और फिर आलम आखिरत उसके बाद आने वाला है। एक ये दुनिया है जिसमें इस वक्त हम हैं, दूसरी वो दुनिया है जो कब्र के बाद आने वाली है, मरने के बाद आने वाली है, और वो कियामत तक के रहने वाली है, उसको आलम बरज़ख है, और फिर उसके बाद आलम आखिरत कायम होगा। इस तरह से इंसान को तीन स्टेजेस से गुजारा जाता है। ये पहला स्टेज है फर्स्ट किया, इससे पहले का भी एक स्टेज है जिसको आदम वजूद कहा जाता है। अल्लाह ताला इंसान यकीन मिन अदहर लम यकुन शैअ मदकूरा, वो दौर भी इंसान को याद करना चाहिए जबकि वो काबिल जिक्र चीज नहीं था। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने उसको वजूद बख्शा, नुक्ते के जरिए से वो मादर
ماں کے رحم میں آیا، پھر اس کے بعد انسان بن کر دنیا میں آیا، وہ ایک الگ دور ہے. لیکن موجودہ دور کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اب دنیا میں یہ زندگی، اس کے بعد مردہ ہو گیا تو عالم برزخ کو پہنچا، اس کے بعد عالم آخرت. تو عالم دنیا کا دیکھنا، سننا، سمجھنا یہ الگ چیز، یہ بالکل علیحدہ. پھر عالم برزخ کا دیکھنا، سننا اور وہاں کے حالات، وہاں کی زندگی، وہاں کی غذائیں، جیسے کہ قرآن میں آیا ہے کہ جو لوگ اللہ کے راستے میں مارے گئے ان کو مردہ مت کہو، وہ زندہ ہے. ایسے ہی اولیاء اللہ کی زندگیاں، انبیاء علیہ السلام کی زندگیاں، عام نیک انسانوں کی زندگیاں جو قبر میں ہوتی ہیں، وہ ایک الگ ہی دنیا، اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا. لیکن اس دنیا میں رہتے ہوئے جب ہم مشاہدہ کرتے ہیں کہ ایک آدمی مر گیا تو مر گیا، اس میں جان باقی نہیں ہے، کوئی حس نہیں، حرکت نہیں، اس کی آنکھیں بند، وہ دیکھ نہیں سکتا، اس کے کان بند، وہ سن نہیں. تو اس اعتبار سے کہ دنیاوی اعتبار سے جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی آدمی مر گیا تو اب اس کو تو آپ سنا نہیں سکتے، اور ایسے ہی حالات کے اعتبار سے اس مسئلے کو بھی سمجھ لینا چاہیے. مختصراً میں عرض کر رہا ہوں کہ جب ہم دنیا کے اعتبار سے ہم دیکھ رہے ہیں تو اللہ کے احکامات دنیا کے ان موجودہ حالات کے اوپر ہی مرتب ہیں کہ ہم کو اس دنیا میں کیا کرنا ہے، اسی اعتبار سے احکامات دیا. ایک آدمی کی عقل اچھی ہے، ہوش حواس اچھے ہیں، تو اس کے اوپر اسلامی احکام نافذ ہوں گے. بالغ ہے، عاقل ہے، تو اس کو نماز فرض ہے، روزہ رکھنا ہے، طہارت سے رہنا ہے، وضو ہے، پردہ ہے، حلال ہے، حرام ہے، ساری چیزیں اسی کے. لیکن اگر کوئی پاگل ہو گیا تو اس پہ کوئی شرعی قانون نافذ نہیں، اگر وہ ناپاک رہتا ہے تو کوئی اس پہ قانون نافذ نہیں، وہ نماز نہیں پڑھتا ہے تو اس کی پوچھ نہیں، پاگل ہے وہ. ایسے ہی کوئی آدمی مر گیا ہے تو اس کے اوپر دنیا کے اعتبار سے کوئی قوانین نافذ نہیں ہوتے. اس کو اللہ اپنی قدرت سے عالم برزخ میں غذا دیتے ہیں، اس کو سنائی دیتا ہے، وہ چلتا ہے، پھرتا ہے، جہنم کا گڑھا اس کی قبر بن گئی ہے تو عذاب کا مزہ چکھ رہا ہے، جنت کا باغ اس کی قبر بن گئی ہے تو جنت کے مزے لوٹ رہا ہے، وہ اس کے لیے. لیکن ہم کو کیا حکم ہے اس کے متعلق؟ اس کے متعلق ہم کو یہ حکم ہے کہ جب ہم کسی مردے کے بارے میں جانیں تو ہم اس کے لیے صرف دعائیں مغفرت، ہم اس کے لیے دعائیں مغفرت کریں. یہ بات صاف ہونی چاہیے کہ ہم اس کے لیے دعائیں مغفرت، قبرستان جائیں، زیارت قبر کریں، وہاں قبر کا رہنے والا صاحب قبر جو ہے وہ کوئی بھی عام مسلمان ہو یا بڑے سے بڑا ولی ہو، پیر ہو، پیغمبر ہو، سب کے لیے یہی حکم ہے کہ ہم ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں. آپ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پر جائیں تو آپ کے اوپر صلاۃ و سلام کا نذرانہ پڑتا ہے، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، اس سے آگے کچھ بھی نہیں. یہ بات میں آپ سے عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس سے آگے کچھ وہاں مانگنا نہیں، نظر نہیں، نیاز نہیں، مراد نہیں، سجدہ نہیں، رکوع نہیں. یہاں تک کہ اگر کوئی صاحب قبر کے لیے ایصال ثواب کرتا ہے تو وہ بھی اسی کے لیے دعا ہے. ایصال ثواب بھی کیا ہے؟ دعا. ہم دعا کر کے ثواب کو پہنچاتے ہیں، سورہ فاتحہ پڑھ کے آپ ثواب پہنچاتے ہیں، سورہ ناس، سورہ قل، قل کے تین سورہ تین مرتبے پڑھ کے بھی، جس کو عام الفاظ میں فاتحہ کہتے ہیں، وہ بھی اگر آپ پڑھ کر کسی مردے کے لیے دعا کرتے ہیں تو آپ کی طرف سے اس کے لیے دعا، آپ اس سے کچھ نہیں مانگنا ہے. یہ بات صاف ہونی چاہیے. ہم اور آپ مردے سے، شاید خبر سے، اگر آپ عام، جیسے میں پہلے وضاحت کر چکا ہوں کہ اس دنیا کے اعتبار سے وہ مردہ ہی، اب یہ الگ بحث ہے کہ وہ قبر میں زندہ ہے نہیں ہے، سنتے ہیں نہیں سنتے ہیں، وہ عالم برزخ کے اعتبار سے، لیکن یہاں کے اعتبار سے تو وہ مردہ ہے، وہ مر چکے ہیں، ہم نے ان کو غسل دیا ہے، کفن پہنایا ہے، ان کی تدفین ہوئی ہے، جنازے کی نماز پڑھی گئی. جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یہ بھی اگر آپ جاننا چاہیں تو یہ بات واضح ہے، کوئی پیغمبر بھی کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ نے ان کو موت دی ہے، انتقال ہوا ہے ان کا، صحابہ کرام نے ان کی موت کی خبر لوگوں کو سنائی ہے، اس کے اوپر حالات پیش آئے ہیں، ایک ایک صحابی کے اوپر ایک ایک کیفیت گزری ہے، اس کی ساری تفصیلات آئی. حضرت عمر کا حال یہ تھا کہ تلوار سے اس کے ٹھہر گئے، مسجد نبوی میں ٹہل رہے ہیں، خبردار کوئی کہے گا کہ محمد کا انتقال ہو گیا تو گردن ہو رہا ہے، کسی مجال ہے عمر کے سامنے آ کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کی خبر دے، کوئی مجال نہیں کر سکتا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ آئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اثر کا مشاہدہ کیا، پیشانی مبارک کو بوسا دیا، اور پھر گئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، جا کر کہنے لگے کہ اے عمر، اس بات کو سن لو کہ جو
मोहम्मद की इबादत करता था वो जान ले कि फकत मात वो मर चुके। हदीस में ये अल्फाज है, पूरी किताबों में सीरत क्या पढ़ी अरबी में ये अल्फाज, फकत मात वो मर चुके। और जो अल्लाह की इबादत करता था वो जान ले कि हुवल हज्जुल कय्यूम, वो जिंदा है और कायम। अब अगर कोई मोहम्मद की इबादत करता था तो वो जान ले कि वो मर चुके हैं, जो अल्लाह की इबादत करता है वो जान ले कि अल्लाह जिंदा और कायम। फिर आपने कुरान मजीद की आयतें पढ़ी, वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم। मोहम्मद अल्लाह के रसूल ही तो है जैसे पहले रसूल हुए थे, आदम अलैहि सलाम से ईसा अलैहि सलाम तक जैसे रसूल थे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अल्लाह के वैसे रसूल है। अगर वो मर जाए या शहीद हो जाए तो क्या तुम पिछले दीन की तरफ पलट जाओगे? आयत सुनी हजरत उमर रजी अल्लाह तआला कहते थे तलवार जो निकली हुई थी हाथ में वो नियाम में चली गई, आपने अपना शरीर तस्लीम खम कर दिया, हजरत अबू बकर की बात मान ली। और ये तारीख का ऐसा अजीम शान वाकया है कि कोई सीरत की किताब इस वास्ते से खाली नहीं। फिर क्या हुआ, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म असर रखा रहा, इतना कितनी देर रखा रहा, कितनी देर रखा रहा, तीन दिन तक के रखा रहा। आप सीरत की किताबें पढ़िए, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद आपका जिस्म मुबारक तीन दिन रखा। तीन दिन इसलिए लगे कि मुसलमानों का कोई अमीर मुंतखब नहीं, अमीर मोमिनीन का इंतखाब होना है। हालात अजीब व गरीब पेश आते चले जा रहे हैं, मुहाजिरीन और अंसार में ठन गई है। मुहाजिर कहते हैं कि हमने का अमीर होना चाहिए, खलीफा हमारा होना चाहिए, अंसार कहते खलीफा हमारा होना चाहिए। ये बहस हो रही है, करीब था कि दोनों तबके आपस में भिड़ जाते। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब उनके दरमियान में आए तो सब ने कहा कि हम आपको खलीफा बनाते हैं, सारा झगड़ा खत्म हो। जब हजरत अबू बकर खलीफा बने उसके बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तजहीज और तकदीम का इंतजाम, आपकी खबरें मुबारक को दी गई, आपको जनाजे की नमाज पढ़ाई गई, गुस्ल दिया गया, आपकी तस्वीर अमल में आई। ये सारे वाकयात इसी दुनिया के दिमाग से हैं कि आपको मौत आई, मुकदमा वो इंतकाल कर गए। अब कोई ये कहे कि नहीं नहीं हुजूर मरे नहीं जिंदा है तो वो भी गलत। और अगर कोई ये कहे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे नाउज़ बिल्लाह मर चुके हैं जैसे हम लोग मर के मिट्टी हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं, वो भी गलत। आपका मर्तबा और मुकाम बहुत बुलंद है, आप तो आपके सहाबा आपके इत्तबा करने वाले ऐसे बुजुर्गाने दीन के वाकयात के सामने आते हैं कि सैकड़ों बरस के बाद जिनकी खबरों को किसी वजह से खोला गया तो उनकी लाशें पर उतारा। यह भी इस बात की अलामत है कि आलम बरसक में अल्लाह ताला नेक बंदों को अलग से जिंदगी अता करता, उसका भी इनकार नहीं किया जा सकता। दोनों बातें अपनी जगह दुरुस्त होनी चाहिए, बैलेंस होना चाहिए अकायद में, सुनने में, मानने में, देखने में। अगर ये बैलेंस हमारे दरमियान में हो तो लड़ाई झगड़े सारे के सारे खत्म हो जाएंगे। तो यहाँ पर ये बात मैंने इसलिए थोड़ी सी वजाहत के साथ पेश कर दी कि आयत में आया इन गला कितने और मौका, आप मौत मैयत को सुना नहीं सकते, तो उसके हालात अलग अलग है। दुनिया ये मौजूदा अलग है, आलम बरज़ख अलग है, आलम आखिरत अलग होगा। अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला